जय जिनेन्द्र। क्षमा वीरस्य भूषणम्, क्षमा साधना, क्षमा प्रार्थना। आपको मेरी शत शत वंदना, जिससे गूंजती है क्षमा भावना, मेरी क्षमा भावना। क्षमा क्या है? क्षमा एक सच्चा कोहिनूर हीरा है, जिसके द्वारा मानव का जीवन महान मूल्यवान बन जाता है। क्षमा स्नेह का सर्जन और वैर का विसर्जन करता है। क्रोध आप जहाँ हो वहाँ से आपको पीछे ढकेलता है, तो क्षमा आप जहाँ हो वहाँ से आपको आगे ले जाती है। तो इसी में आगे बढ़ने के लिए हमें क्षमा किससे मांगनी है, क्षमा याचना किससे करनी है? तो क्षमा याचना हमें हर एक जीव से करनी है, जिसको जाने अनजाने में किसी के मन को ठेस पहुँचाई हो, किसी का दिल दुखाया गया हो, उनको अंतकरण से क्षमा याचना करना है। क्षमा की आई सुंदर प्रभात, मिट जाए वैर भाव की रात। मैत्री भाव को एक्सचेंज करे, वर्ष भर की अंधकार को हरे। सच्ची क्षमा तो वही होगी जिसके साथ हमारा सालों सालों से वैर है, और वो वैर को आज हम दूर करें, उस गांठ का आज ऑपरेशन कर उसको खोले और उनसे क्षमा याचना करें। खामे में सवे जीवा खमन तुम्हें, मिट्टी में सव भूयेसु वैरम मजनम के नहीं। ये पाठ कह रहा है, सभी भूलों को भुला कर सभी से खमत खामना करें। आइए इस क्षमा पर हम सभी मिलकर करुणा जैसे छोटे जीव को क्षमा याचना करते हैं। हे जीव, हमें क्षमा करें, भूल से हुई भूल को भुला दे और अब हमें ज़्यादा कष्ट ना दे। हम तेरे क्षमा प्रार्थी है, हमें क्षमा प्रदान करें, आनंदमय प्रसन्न वातावरण दे। तो क्षमा पर्व कह रहा है हमसे, जख्मों के हर दर्द को मिटाने आया है क्षमा पर्व, रिश्तों के टूटे फूलों को बनाने आया है क्षमा पर्व। त्याग और संयम से मन का मेल धोले हम, दिल से क्षमा करके एक दूजे के होले हम। क्षमा मुक्ति पथ है, समस्त मानवता का पर्व है। राग द्वेष को नष्ट करने वाली स्नेह सरिता है। मैत्री भाव श्रद्धा करुणा हृदय में जगा कर क्षमा कर, ओ प्राणी दिल से क्षमा कर। व्यक्तित्व को हिमालय से ऊंचा उठाती है क्षमा, अंतर आवास तथा सभी गुणों की दाता है क्षमा। दिलों में दीवार राहों में शुल्क नष्ट कर दे हम, करे संकल्प सभी इस पर्व पर क्षमा पुष्प खिलाए हम, क्षमा पुष्प खिलाए हम। महान पर्व पर मेरे द्वारा किसी का मन दुखा हो, किसी के मन को ठेस पहुँची हो, कटु वचन बोला गया हो, तो मैं अंतकरण से मन वचन काया से क्षमा याचना करती हूँ, खमत खामना सा। जय जिनेन्द्र।